बचपन में एक कहावत सुनी थी। बचपन? अबे भोसड़ी की तेरा बचपन ही चल रहा है ये। जिस हिसाब से तेरी अटेंशन और चुगली करने की आदत है ना, ऐसे तो बच्चे भी नहीं करते। जल्दी चलो ना, लेट क्यों कर रहे हो यार? ये भी पकड़ो। मुझे कभी कभी इसका बॉयफ्रेंड नहीं, इसका बाप लगता ही है। अरे बहन, जो तेरा बॉस तो था ही रहा है, वो तेरा सामान बिठा लिया वो। तो आज ऐसे ही हम दो चूतियों के बारे में बात करेंगे जिन्हें लोगों का अटेंशन चाहिए, मिलियनों में व्यूज चाहिए और एक दूसरे की बुराई बतानी है बस। हमने वो वाले बच्चे देखे हैं जो हाँ भाई घर में कुछ हो जाए तो स्कूल में जाके बताते हैं कि हाँ यार दोस्तों, यार मम्मी ने कल मारा यार मुझे। दोस्त उसमें कुछ नहीं कर सकते, लेकिन दोस्तों को बताएंगे तब भी संपत्ति लेने के लिए कि यार ऐसा हो गया यार, कल मैंने बात नहीं मानी तो मम्मी ने थप्पड़ मार दिए। लोगों की सोच कितनी छोटी होती है। तो इन चीजों से एक चीज समझ आती है कि जिंदगी में कुछ भी हो, किससे दबना मत। द डे यू गिव दैट पावर टू समवन एल्स। सुन लो, ज्ञान की बातें दे भी तो कौन रहा है। इन चूते से चुगली के अलावा भी ज्ञान की बातें होती हैं। जिनके चूतल में आंट फंसे हो ना, वो ज्ञान की बातें नहीं करते, डॉक्टर के पास जाते हैं। इतना बुरा तो एक इंसान को तब नहीं लगता जब कोई बंदा या बंदी उसको छोड़ के जाती है। जितना बुरा तुम्हें तब लगता है जब तुम्हारा सो कॉल्ड बेस्ट फ्रेंड ही तुम्हें दुनिया के आगे धोखा दे, वो भी एक बार नहीं कितनी बार। तो नहीं बहन, क्या हो गया ऐसा? दोस्त ने पीछे से गांड मार ली क्या? नहीं, क्यों रंडी रोना कर रखा है इंटरनेट पे तुमने? चलो आज मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मेरे ऑफिस में क्या क्या खाने में मिलता है। और पूरी वीडियो में इसने खाना ही खाना दिखा रखा है। वह भोसड़ी के ऑफिस में खाना खाने जाता है क्या? सैलरी खाना खाने की मिल रही? काम कब करता है? बॉस जिस दिन गांड में लात मार के गेट से बाहर निकाल देगा ऑफिस के। आई नो लॉट ऑफ पीपल गोना कॉल अस क्रिंजी, बट आज हम अपनी मीटिंग एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। यस बेबी, 14 अगस्त जब हम टकराए थे। अब तुम्हें मीटिंग एनिवर्सरी नहीं, तुम्हें एक दूसरे पे केस करना चाहिए। बहनचोद देखने इसे पका रखा है और उसने इसे पका रखा है। और जिस हिसाब से तुम्हारी हरकतें है ना, तुम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कम चूते जा लगते हो। apparently there's so much drama and you all know that I love drama and you all love drama. So finally अबे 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 अबे, क्या हो गया? अकड़ गई क्या? drama. So finally I'm going to Big Boss because मेरी लाइफ में इतना ड्रामा है तो मुझे लगता है Big Boss। और तेरे लाइफ का ड्रामे नहीं, चूतिया पैन जो तूने खुद बना रखे हैं, इसलिए तू बिग बॉस क्या कचरे वाला भी नहीं बुलाने वाला। शायद ये तेरे काम आ जाए। तो जो पहली बात, तो जो कहानी बनाई गई है, जो स्क्रिप्ट बनाई है, स्क्रिप्ट के लिए हर इंसान ताली मारेगा यहाँ पे। तू ऐसी हरकतें करते समय ना लड़का कम बुआ ज्यादा लग रहा है। नहीं बहन, तो क्या बकचोदी है ये? पूरी 27 मिनट की वीडियो देख ली, अपने 27 मिनट वेस्ट कर दिए मैंने इस लोलू के पीछे। लेकिन सिर्फ मुझे एक ही बात समझ आई, इसे व्यूज चाहिए, चूतिया पकड़ाना है। दो हो गई। रेबल किड का फैन है क्या बहन चोद? So I accidentally heard my boyfriend planning a secret trip. नहीं सही में लोग इसे कूल मानते हैं क्या कि यहाँ कैमरे के सामने जाके अपनी पर्सनल चीज बताओ कि आज हमारे साथ ये हो गया, कल वो होगा, कल ये होगा। अबे लोग नहीं इंटरेस्टेड भाई तुम्हारी बातों में। लास्ट व्लॉग में आप लोगों ने देखा था कैसे मैंने अपने बॉयफ्रेंड को इनडायरेक्टली हिंट दिया था मेरे लिए फ्लावर्स लाने के लिए। मैं तो बच्चों तरस आता है लड़कियों को देख के कि क्या मजबूरी रही होगी। एक तो वो इसका कंटेंट का भार उठा रहा है और एक इसका। Was my boyfriend. As you all know that my boyfriend is extra because मैंने गलत सुना क्या अपने कानों से? माय बॉयफ्रेंड इज एक्स्ट्रा? सही में मेरी अंग्रेजी कम रह गई इस बातों को समझने के लिए। अबे बॉयफ्रेंड है या मेकअप की किट है जो एक्स्ट्रा है? Everything I ate today at my 9 to 5 corporate job. Hi, my name is Sahil और मैं एक तो ये साहिल बहन जो इसे इतनी दिक्कत ही क्या है भाई? अबे इसके हर शॉर्ट्स में ना सिर्फ खाना दिखा रखा है। ऑफिस में जा रहा है तो खाना खा रहा है, घर में तो खाना खा रहा है। अरे भैया, खाने के अलावा भी कुछ चीजें होती है व्लॉगिंग में, वो भी दिखानी है। अबे इसकी यूट्यूब शॉर्ट्स में वीडियो नहीं है, मेन्यू है पूरा रेस्टोरेंट का। पैसों के लिए एजुकेशन चाहिए, एजुकेशन के लिए पैसा चाहिए, और वीडियो बनाने के लिए कंटेंट चाहिए। दीदी, बकचोदी करने से कुछ नहीं होता। जब भी आप किसी को प्रॉब्लम दे रहे हो तो उस पर हंसो जरूर, ताकि वो अपनी प्रॉब्लम को भूल जाए और तुम्हें गाली देने के लिए भागे। तुम्हारी वीडियो देख के तो यही लग रहा है तुम्हारे साथ ऐसे ही करना चाहिए। तुम्हें दो थप्पड़ देके ना तुम्हारे पास हंसना चाहिए तुम, क्योंकि वो तो भूल जाओगे थप्पड़, गाली देना याद रहेगा ना। बुरा जो देखने मैं चली, बुरा न मिलिया कोई, 12,000 में भी इतना काम करूं, मुझसे बड़ा चूतिया लगा। अबे डबल बैटरी, वो कहते हैं ना कि हर इंसान चूतिया है। नहीं, ऐसे वीडियो बनाने वाले चूतिया है जो कैमरे के आगे सामने आके
बकचोदी करने लग जाए बस। और स्टोरी टेलर वालों, तुम्हें मुझे सिर्फ एक ही बात समझानी है कि कोई नहीं जानना चाहता भाई तुम्हारी बातें। ना हमने पूछा तुम्हारी लाइफ में क्या गणपति चल रही है, तो मत बताओ भाई, मत बताओ, ऐसी बकचोदी मत करो 27-28 घंटे कैमरे के सामने बैठ के। इससे अच्छा काम करो कुछ। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। लाइक एंड सब्सक्राइब करो, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी।